प्रसाद नायक और उड़ीसा बालेश्वर से हूँ। और आज कुछ टेस्टिमोनियल है जो मैडम बैठे हैं मेरे सामने, तो शायद उनका भी 35 है उनका उम्र है। तो मैडम आप इस रीजन प्लस का है ना, यामास वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड का रीजन प्लस का है। तो उससे पहले क्या प्रॉब्लम था आपका? इस सब पीलिया भी था, हाथ पैर भी दर्द कर रहा था और मतलब सूखा खांसी हो रहा था, खांसी हो रहा था। कितने दिन से हो रहा था? 5 साल से आपका जो सूखा खांसी हो रहा था, अभी मतलब ये रीजन प्लस कंटिन्यू करने के बाद आपको थोड़ा कम हो गया और दर्द भी गायब हो गया। मतलब अभी काम करने में कोई परेशानी नहीं है, मतलब अच्छा फील हो रहा है आपका। जो खाना पहले खा रहे थे अभी ज़्यादा खिला रहे हैं, खाना ज़्यादा खा रहे हैं ना, मतलब हंसी आ रहा है, खुश लग रहा है ना, तबीयत मतलब अच्छा है। तो उम्मीद करता हूँ शायद मैडम आगे चल के, जिसको अभी मतलब 2 महीना से हुआ है और ज़्यादा भी करेंगे कंटिन्यू, तो सुस्त रहेंगे, गुड फील कर रहे हैं, बेटर फील कर रहे हैं पहले से। और डॉक्टर का अभी दवा ले रहे हैं क्या? कुछ भी नहीं, डॉक्टर का दवा पूरा बंद कर दिए हैं। जो भी महीने में कितना खर्चा आ रहा था डॉक्टर का दवा आपका? मतलब हफ्ता में 10 दिन में मतलब हाँ, मतलब 400 से 500 का 500 रुपये का दवा जा रहा था, अभी उसको बंद करके ओनली कंटिन्यू रीजन प्लस। मतलब आपका जो घुटने का दर्द और खांसी जो है, आप इसके लिए 7 साल से भुगत रहे हैं क्या? 7 साल से? 7 साल से ना। तो बहुत सारे डॉक्टर दिखाया, कुछ बेनिफिट हुआ था आपको? कुछ नहीं हुआ था, पर इसको लेने के बाद अभी आप ठीक ठाक है, खांसी थोड़ा कम हुआ है, मतलब पूरा ठीक नहीं हुआ है पर थोड़ा कम हुआ है, और घुटने का दर्द और ठीक है। आप अभी अब चलने के लिए कोई प्रॉब्लम होता है? नहीं। काम करने में कोई प्रॉब्लम, नींद में कोई प्रॉब्लम, सब ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ आपका शायद 2 महीना हुआ है, आप इसको लेते रहिए, आप एकदम पूरा तंदुरुस्त हो जाएंगे। तो ठीक है, गुरेंगामास। गुड मॉर्निंग गुरेंगामास। मैं प्रसाद नायक उड़ीसा बालेश्वर से हूँ और आज बैठा हूँ, कुछ टेस्टिमोनियल है मैडम का। तो मैम ने रीजन प्लस खाए थे और साथ साथ जो हमारा फ्लोरा सैनिटरी नैपकिन, इसको यूज़ किए हैं और दिन भर में 1 पीस 18 पीस रहता है और बहुत बेनिफिट दिया है। अनियन चिप टेक्नोलॉजी का है, शायद उन लोग फील किए हैं, अच्छा है, तो शायद बेटर है, बताएंगे कुछ। मैम आपका बोलिए, आपका बेटी का भी कुछ प्रॉब्लम था? अच्छा, सफेद वाइट मिस हो रहा था, पेट में एसिड और गैस रह रहा था। कितना लड़की? तीनों लड़की को एसिड और गैस का साथ साथ उनका जो है फाइट भी जा रहा था, मतलब उनका प्रॉब्लम था। तो अभी उनको रीजन प्लस दे रहे हैं मैम, रीजन प्लस और फ्लोरा सैनिटरी नैपकिन। तो ये नैपकिन और रीजन प्लस लेने के बाद उनका जो तीनों लड़की है, उम्र क्या है उनका? अच्छा, एक 14 साल का है, एक 17 साल का है, एक 19 साल का है। तीनों लड़की आज मैडम के बालेश्वर जिला से मतलब बहुत सुस्त नज़र आ रहा है उनको। शायद 1 महीना वो लोग यूज किए हैं, 1 महीने का दौरान उनको बहुत बेटर फील हो रहा है। तो शायद उन लोग है नहीं अभी घर में, कोई जॉब में गया है, लेकिन उनका मम्मी बता रहे हैं। तो ये रीजन प्लस ये नैपकिन का वजह से आज उनको यामास में प्रोडक्ट में बहुत फ़ायदा हुआ है, बेटर फ़ायदा हुआ है, उनका माँ ने बोल रहे हैं। तो शायद दोस्तों मेरे को ये लग रहा है आने वाला दिन में शायद सभी लोग को ये प्रॉब्लम इसी रीजन प्लस या नैपकिन में जा सकता है। थैंक यू, ग्रोइंग यामास।